हेलो भाई। देखिए डीएसएसबी की जो जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की पोस्ट थी 44/21 पोस्ट कोड था इसका। ये एमसीडी की भर्ती थी ये, जिसका रिजल्ट 13/9/2022 को आ चुका है। अब पेपर का रिजल्ट तो आ चुका है रिटर्न एग्जाम का। अब इसकी टाइपिंग होनी है और टाइपिंग भी इसकी जल्दी देगा डीएसएसबी। इसकी डेट जल्दी आने वाली है। तो जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं ना, 3000 समथिंग इसमें कैंडिडेटों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है, वे अपनी टाइपिंग की तैयारी करते रहें। ये रही देखिए 278 वैकेंसी ऊपर 3004 कैंडिडेटों को शॉर्ट लिस्ट किया गया है 1:8 में। और सभी कैंडिडेट ने अपने स्कोर कार्ड देख लिए होंगे, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद 5-6 दिन तक इसका जो प्रॉब्लम चली थी साइट में, लेकिन अब साइट मंडे से चल चुकी है। तो अपने सभी ने अपने स्कोर देखकर टाइपिंग लगा ली होगी। देखिए नोटिस में लिख रहा है क्वालिफाइड कैंडिडेट फॉर अपियरिंग इन स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट हैव बीन कॉल्ड इन रेशियो 1:8। वैकेंसियों को 1:8 में उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा। और द डिटेल ऑफ स्किल टेस्ट शेल बी नोटिफाइड सेपरेटली बाय बोर्ड। द कैंडिडेट आर एडवाइज टू चेक वेबसाइट को चेक करते रहें। और जो टाइपिंग की डेट है वो जल्दी आने वाली है, तो अपनी टाइपिंग की तैयारी करते रहें। देखिए मैंने भी 13/20 का टाइपिंग टेस्ट दिया था, और जो इसके बारे में आपको बताना है कि टाइपिंग के लिए मतलब बिल्कुल भी परेशान ना हो। टाइपिंग मतलब अपनी की स्पीड अगर आपने पहले से प्रैक्टिस कर रखी है, आपकी थोड़ी बहुत स्पीड थी 25-30 की स्पीड आ रही होगी, तब भी आप अब भी कवर कर सकते हो। मतलब अगर अभी डेट आने वाली है, मतलब इतना ज़्यादा टाइम नहीं लेगी है, बहुत जल्दी इसकी डेट आ जाएंगी टाइपिंग की। और इसकी टाइपिंग हार्ड नहीं होती है, मतलब जो इजीएस्ट टाइपिंग होती है ना उनमें से है डीएसएसबी की टाइपिंग तो। क्योंकि इसमें जो होता है स्क्रीन में, जो मतलब स्क्रीन में लिखना होता है, पेपर दे दिया आपको, पेपर से स्क्रीन में आपको टाइप करना होगा। और देखिए ये क्या नोट पैड में कराते हैं, तो नोट पैड में आपको देख बैक स्पेस कितना भी ले सकते हो, बैक स्पेस लीजिए आप, एंटर मतलब बैक स्पेस एंटर मतलब कोई सी भी की लीजिए। एरर जैसे ये एरो है, इससे आप जाकर कोई सही करना है कुछ, तो आप इसमें एरो की से या वैसे सही कर सकते हो अगर कोई गलत हो गया है तो, है ना। ये इसका एक फ़ायदा मिल जाता है अपन को। तो डीएसएसबी टाइपिंग सिर्फ दिल्ली में एक इंस्टीट्यूट है, भाई परमानंद नामक इंस्टीट्यूट है, उसमें लेती है, और कोई इसका सेंटर नहीं है। और ये आपको पर डे का 20-20 कैंडिडेटों को बुलाती है, मतलब पर डे का नहीं, एक इंस्टीट्यूट में 20-20 कैंडिडेट बुलाए जाते हैं। और इसको 10-15 दिन में टाइपिंग ले लेगी है जो सभी कैंडिडेट की। और कीबोर्ड वहाँ पर मतलब बहुत मतलब हार्ड नहीं होता है। जैसे अगर आप यहाँ पर डेल और या एचपी का कीबोर्ड पर आप प्रैक्टिस करके जाओगे, तो आपको वहाँ पर बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं लगेगा, या आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी टाइपिंग करने में। मैं मेरा एक्सपीरियंस बताऊं तो मैंने भी डेल पर की थी, एचपी का कीबोर्ड पर प्रैक्टिस की थी मैंने। तो मेरे को वहाँ पर बिल्कुल मतलब सॉफ्ट लगा था, मतलब पता ही नहीं चला था। 10 मिनट की टाइपिंग थी, और उन्होंने ऐसे अच्छे समझाते हैं आपको, वही कैसे कब के एंटर देना है सब कुछ बता देंगे, टैब देना है वहाँ पर, मतलब बिल्कुल भी 20 रहेंगे, 20 कैंडिडेटों में तो आराम से समझाएंगे, पूछ लो कोई डाउट है तो, डाउट नहीं रहेगा बिल्कुल भी। और आराम से टाइपिंग हो जाएगी आपकी। ये जो देखिए इन्होंने जो नोटिफिकेशन था उसमें दे रखा था, ये एलडीसी जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट एलडीसी का है ना अपना, इसमें वैकेंसी 278। इनमें जो क्वालिफिकेशन मांगी है 10वीं थी, हुई थी। और टाइपिंग स्पीड इन्होंने इंग्लिश में 35 वर्ड पर मिनट की मांगी है, और हिंदी में 30 वर्ड पर मिनट की मांगी है। तो ये देखिए एक बात ध्यान रखने की है कि वहाँ पर आपको जो की स्टॉक होंगे, तो की स्टॉक लगभग जैसे अगर 35 की इंग्लिश की है, तो उसके लिए 1750 बनते हैं की स्टॉक। वैसे तो अगर आप सही सही 1750 कर दोगे तो आप पास हो। तो वहाँ पर लगभग 1900 या 2000 के समथिंग की स्टॉक आएंगे उस पेज में। तो आपको फिर जैसे टाइम बच जाता है, तो आप एंटर देके, डबल एंटर देके, और उसके बाद अगर टैब है तो टैब देके शुरुआत कर सकते हो, और दोबारा लिख लीजिएगा। उसमें कोई दिक्कत नहीं है। 10 मिनट तक आपको मतलब ये टाइपिंग करते रहना है, रुकना नहीं है वहाँ पर। है जो आराम से करना है बिल्कुल भी, अगर गलत होते हैं तो कोई नहीं, उनको सही करो और आराम से आगे बढ़ो, कोई दिक्कत नहीं होगी। ये हमारे 13/20 और 17/21 की लगी थी टाइपिंग, तो उनकी देख लीजिए ये नोटिस रहा। ये भाई परमानंद इंस्टीट्यूट ये वाला नियर विकास मार्ग शकरपुर दिल्ली, यहाँ पर ये टाइपिंग करवाते हैं। अगर आपको टाइपिंग से रिलेटेड कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे कमेंट को, आपके जो सॉरी जो भी आपका डाउट होगा उसको। और सबसे मेन बात है आप अपनी टाइपिंग की तैयारी करते रहें, खुद पर भरोसा रखें, और पर डे अपनी जो भी है रूटीन कितना टाइम लगाते हो देते हो वो देते रहें। बेस्ट ऑफ लक सभी को। और इसी प्रकार की वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, और बताएं कैसी लगी। थैंक यू।